الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. پچھلے چار راتوں سے قرآن مجید کے تعلق سے باتیں ہو رہی ہیں کہ قرآن مجید اللہ کا کلام ہے جو کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر 23 سال کی مدت میں اترا. قرآن کا معنی ہے پڑھنا. یا یوں سمجھ لیجئے کہ سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب, اور دنیا کے اندر ظاہر بات ہے سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب قرآن ہی ہے, اگرچہ کہ مسلمانوں کی تعداد عیسائیوں کے مقابلے میں کم ہے. وہ لوگ اپنی بائبل پڑھتے رہتے ہیں, انجیل پڑھتے رہتے ہیں, لیکن قرآن جتنا پڑھا جاتا ہے اس میں ہو سکتا ہے کہ 700 میں 2-3 حصہ وہ پڑھتے ہوں گے. قرآن مجید سب پڑھتے ہیں. آپ اندازہ کریں کہ 5 نمازوں میں قرآن مجید پڑھا جاتا ہے, اور 3 نمازوں میں تو جہری زور سے پڑھا جاتا ہے. تو اتنا قرآن مجید پڑھا جاتا ہے, کوئی کتاب اتنی پڑھی نہیں جاتی ہے دنیا کے اندر. تو قرآن اللہ نے اس کا نام قرآن بھی رکھا, کتاب بھی رکھا, الکتاب بھی رکھا, کتاب مبین بھی رکھا. کئی نام اس کے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ذکر کیے. قرآن مجید کی تاثیر کے متعلق کل بتایا گیا تھا کہ قرآن مجید میں اللہ نے عجیب و غریب تاثیر رکھی ہے. اللہ رب العزت سورہ احزاب میں فرماتے ہیں, اِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَا يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَا مِنْهَا وَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ إِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا. ہم نے امانت کو پیش کیا. امانت یعنی شریعت. قرآن مجید کے اندر جو شریعت ہے, اس سے پہلے جو شریعت تھی, اس کو ہم نے پیش کیا. آسمانوں سے کہا کہ اس امانت کو اٹھاؤ, اس پر عمل کرو, تم کو جنت. اگر عمل نہیں کرے تو میرا عذاب بھی, میری سزا بہت سخت ہے. پہاڑوں پر بھی پیش کیا اللہ نے اس امانت کو. کتنے پہاڑ ہوں گے دنیا میں اللہ کو معلوم, آسمان تو ساتھ ہیں لیکن پہاڑ کتنے لاکھ ہوں گے اللہ کو معلوم. پہاڑوں سے کہا کہ تم اس کو اٹھاؤ, شریعت کو لے لو, اس پر عمل کرو, تم کو بھی جنت, اگر نہیں کرے گا تو میری سزا بھی بڑی سخت ہے. زمین سے بھی کہا اللہ نے, یہ زمین تو اس امانت کو لے لے, اس شریعت کو لے لے اور اس پر عمل کر. فَابَيْنَا يَحْمِلْنَهَا, سب ڈر گئے, کہا اللہ ہماری طاقت نہیں, ہم ایسے ہی تیرے مخلوق بن کے رہ جانا چاہتے ہیں, تیرا عذاب اتنا سخت ہے ہم اس کو برداشت نہیں کر سکتے. آپ اندازہ کریں کہ اللہ تعالیٰ پہاڑوں سے بھی بات کرتے ہیں, زمین سے بھی بات کرتے ہیں, آسمان سے بھی بات کرتے ہیں, اور اللہ کی قدرت, اللہ جسے چاہے بات کرے. تو ہم نے کل کہا تھا کہ اللہ نے کہا اگر اس قرآن مجید کو ہم پہاڑوں پر اتارتے تو پہاڑ بھی جھک جاتے, پھٹ جاتے, ریزے ریزے ہو جاتے. اس کی کئی مثالیں بیان کی ہم نے کہ سب جنوں پر اثر ہوتا ہے, پہاڑوں پر اثر ہوتا ہے. داؤد علیہ السلام نغمہ پڑھتے تھے تو مچھلیوں پر اثر ہوا, پرندوں پر اثر ہوا. ایک واقعہ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جمعے کے دن خطبہ دیتے تو کھجور کا ایک تنا تھا, کھجور ایک سو کا کھجور کا جھاڑ تھا, اس کا تنا, اس پر ہاتھ رکھ کے خطبہ دیتے تھے. مدینہ کی ایک عورت نے کہا کہ اللہ کے رسول میرے پاس ایک بہترین بڑھائی کارپینٹر ہے, میں آپ کے لیے ممبر بنا دوں.
अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बना दो। तो वो जो गाबा मदीने के पास एक बड़ी जमीन जंगल था, वहाँ के एक दरख्त के काट कर उस मिंबर को मिंबर उसने बनाया। अब उसके तीन जेने थे समझिए। अब जब मिंबर ला के रख दिया गया तो अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस खजूर के तने पर जो सूखा तना था उस पर हाथ नहीं रख सके, मिंबर पर जाके खुतबा दिए। खुतबा दे रहे थे कि लोगों ने देखा कि कोई रो रहा है, जैसे बच्चा रो रहा है, मानता नहीं है, खामोश हो जा, खामोश नहीं, आवाज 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 देखा गया, वही तना रो रहा है, सूखा तना। कितने साल हो गए कटे हुए अल्लाह को मालूम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर से उतर के आके कहा मैंने तुमको छोड़ा नहीं, मैं तुमको छोड़ा नहीं, मैंने तुमको नहीं छोड़ा है। इस तरह जब वो तसल्ली दिलाए तो वो जो तना था खामोश हो गया। कितनी तासीर है, अल्लाह अकबर। तो कुरान मजीद की तासीर के मुतल्लिक हमने कहा। अब कुरान मजीद नाजिल हुआ है किस मकसद के लिए, लअल्लकुम ताकिलून, सूरह यूसुफ में अल्लाह ने कहा तुम्हारे समझने के लिए, और समझेगा तो अमल भी करेगा। तो कुरान को पढ़ना भी सवाब है, अमल करना तो बहुत बड़ा सवाब है। पढ़ने के लिए अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से लोग पढ़ते हैं, समझने के लिए बहुत कम लोग समझते हैं। समझना चाहेंगे तो समझेंगे, समझना नहीं चाहेंगे तो जिंदगी भर पढ़ते रहेंगे समझेंगे नहीं, और जब समझना चाहेंगे सब साल भर में सही, दो साल में सही, एक बार तो कुरान को समझ के पढ़ेंगे, अरबी नहीं आती तो उर्दू पढ़ेंगे। और समझने का मतलब यह है कि पूरा कुरान तो नहीं समझ में आएगा, इसलिए कि अल्लाह ताला ने जो कुरान मजीद नाजिल किया है उसके अंदर कुछ तो बिल्कुल वाज़ह आयतें हैं, जैसे शराब पीकर नमाज मत पढ़ो, ला तक़रबु सलात वअंतुम सुकारा, जिसे आज की आयत में पढ़ा गया, नहीं आना शराब पीकर मस्जिद, सबको मालूम है। ला तक़रबु ज़िना, ज़िना के करीब भी जाना नहीं। अकीमु सलात वातु ज़कता, नमाज को अदा करो और ज़कात दो, ये सब अच्छी तरह मालूम है। लेकिन अलिफ लाम मीम, अलिफ लाम रा, काफ, ऐसे 29 20 पर 9 सूरतों के शुरू में ऐसे हुरूफ आए हैं। अब उसका माना अल्लाह ही को मालूम है, लेकिन पढ़ने का हमको सवाब मिलता है अल्हम्दुलिल्लाह। तो मालूम यह हुआ कि साहब जितना समझ में आएगा इंसान उतना समझेगा, जो समझ में नहीं आएगा किसी से पूछेगा, अगर उनके भी समझ में नहीं आए तो अल्लाह ने उसको ऐसे ही रख दिया है कि साहब समझेंगे उसको अल्लाह ताला। तो समझने के लिए इंसान को कुरान पढ़ना चाहिए, कुरान पढ़ के समझना चाहिए। अब समझेगा तो कैसे समझेगा, तफसीर लोनामा ने बहुत लिखी, अच्छे लोगों ने भी लिखा और कुछ गलत ख्याल के लोगों ने भी लिखा। कुछ लोगों ने कुरान को समझाने की कोशिश की और कुछ लोगों ने कुरान को अपने ख्यालात में ढालने की कोशिश की। हम जो चाहते हैं वैसा मतलब कुरान से निकालें। कभी सूफिया ने अपना मतलब उससे निकाला, कभी किसी ने और मतलब उससे निकाला, साइंसदानों का कोई नज़रिया था तो वही आयत तलाश किए, कभी कुरान मजीद में हमारे लिए कौन सी आयत मुनासिब मिलेगी, ऐसा सब किया लोगों ने। तो तफसीर सब पढ़ने के लायक नहीं होती है। पुराने ज़माने में जो तफसीर मशहूर हुई और आज तक भी मशहूर है उसको कहते हैं तफसीर इब्ने कसीर। इमादुद्दीन एक बड़े आलिम थे, इमाम इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्दों में से थे, इमाम इब्ने क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह के साथियों में से थे। उन्होंने तफसीर लिखी है ना, वो तफसीर सब मानते, क्या अहले हदीस, क्या हनफी, क्या शाफी, अल्लाह ने उस तफसीर को बहुत मकबूलियत अता की।
तो लिहाजा ऐसी कोई तफसीर है कि जो बिल्कुल लोगों की राय है कि सही तफसीर है, उस तफसीर को पढ़े इंसान। एक माना होता है, एक तफसीर होती है। बाज़ मरतबे माना पढ़ते हैं तो समझ में बात नहीं आती, तफसीर भी पढ़ते हैं, नोट्स भी पढ़ते हैं तो बात समझ में आती है अल्हम्दुलिल्लाह। तो इस तरह की तफसीर है इब्ने कसीर। तमिल के अंदर कोई तफसीर आज तक भी तैयार नहीं हुई। तर्जमा है, थोड़े फुटनोट्स हैं, बस उतना ही है। लेकिन बास तर्जमे तो बहुत खतरनाक हुए तमिल के अंदर, आयतों को बदल दिया गया, आयतों में तहरीफ की गई, ऐसे नहीं होना चाहिए। ये तफसीर बिर राय, अपनी अकल के मुताबिक तफसीर की। लिहाजा उर्दू वाले पढ़ेंगे तफसीर इब्न कसीर है माशाल्लाह, और उसी तरह मदीने से जो तफसीर छपती है वो भी बहुत अच्छी तफसीर है, मुख्तसर है, उससे भी बात अच्छी तरह समझ में आती है। इसके अलावा भी बहुत सारी तफसीरें हैं समझने की। एक तफसीर हिंदुस्तानी में लिखी गई तदब्बुर कुरान के नाम से, एक साहब थे उनका नाम था अमीन हसन इस्लाही, जमात इस्लामी कहते हैं, बहुत बड़े आलिम समझे जाते थे। इन्होंने तफसीर लिखी तदब्बुर कुरान, लेकिन बहुत सारी गुमराहियाँ हैं उसके अंदर। हदीस को मानते नहीं, हदीस का इनकार करते हैं, कितनी हदीसों का मजाक उड़ाते हैं। आवाम के लिए इन सब में जाने की ज़रूरत नहीं, किसी से मालूम कर लिया तमिल वाले हैं तो सही, उर्दू वाले हैं कौन सी तफसीर पढ़ें, जिन पर भरोसा एतमाद है बस उनकी बात को मान लिए और पढ़ना शुरू किया। ये नहीं कि जो भी तफसीर मिली पढ़ना शुरू कर दिया, अरे इसमें ऐसा है, उसमें वैसा है, ये वो तफसीर में वैसा लिखे हैं, ये तर्जमा वैसा किए हैं, वो उस मुसीबत परेशानी से आदमी दूर हो जाएगा। लिहाजा कुरान समझने की किताब है, समझ कर पढ़ने की किताब है, समझ कर पढ़ने के बाद अमल करने की किताब है। ये होना चाहिए मुसलमानों के अंदर। जब से मुसलमानों ने कुरान मजीद को पसे पुश्त डाला है, समझना छोड़ दिया, पढ़ना छोड़ दिया, उस वक्त से आज तक मुसलमान मुसीबतों में गिरफ्तार हैं। आज भी देखिए कुरान पढ़ने वालों की तादाद बहुत कम होगी मेरे भाइयों, बहुत कम होगी। बस रमज़ान से कुरान का एक ताल्लुक पैदा होता है, कुछ लोग पढ़ने की कुरान कोशिश करते हैं, फिर 11 महीने तक कुरान पढ़ते भी नहीं, बस नमाज में सुन लिया या जो चीज़ याद रह गई सूरतें वो नमाज में दोहरा लिए। कुरान मजीद बड़ी ही फजीलत की किताब है। हदीस के अंदर बहुत सारी हदीसें कुरान मजीद के फजीलत के ताल्लुक से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई हैं। चंद हदीसें आप सुनिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सूरह बकरा पढ़ो जी, सूरह बकरा कुरान पढ़ो, कुरान क़ियामत में तुम्हारी सिफारिश करेगा। आज सिफारिश के लिए कौन कौन कहाँ कहाँ जाते हैं, कोई दरगाह को जाता है, कोई मज़ारों को जाता है, कोई बुज़ुर्गों के पास जाके मुरीद बनता है और समझता है कि ये हमारी सिफारिश करेंगे। और अल्लाह के प्यारे रसूल तो फरमाते हैं, देखो कुरान पढ़ो, कुरान खुद तुम्हारी सिफारिश करेगा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि प्यारे नबी भी सिफारिश करेंगे। कब सिफारिश करेंगे? जो आदमी का अजान सुनेगा, उन कलिमात को वैसे ही दोहराएगा, हय्याल सलाह हय्याल फलाह मेला खोला वला कुव्वत इल्ला बिल्ला पड़ेगा, फिर उसके बाद अजान ख़त्म होने के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पड़ेगा और दुआ पड़ेगा अजान की, तो हल्लत लहू शफाअती यौमल क़ियामा, क़ियामत के दिन ज़रूर सिफारिश करूँगा। शर्त यह है कि तौहीद वाला हो, मुशरिक ना हो। तो कुरान हमारी सिफारिश करेगा क़ियामत के दिन। ख़ास कर रमज़ान के ताल्लुक से जो हदीस आई उसमें दो बातें हैं, रोज़ा भी अल्लाह से सिफारिश करेगा और कुरान भी सिफारिश करेगा। रोज़ा कहेगा, अल्लाह मैं दिन भर इसको भूखा रखा, अल्लाह खाया नहीं पिया नहीं, अपनी जो जायज़ ज़रूरत थी तूने हराम कर दिया, बीवी को करीब भी नहीं गया, अल्लाह मैं इसकी सिफारिश करता हूँ, अल्लाह इसके रोज़ों को कबूल फरमा ले, इसको जन्नत में दाखिल कर। कुरान भी कहेगा, अल्लाह मैं रात में इसको सोने नहीं दिया, तरावी पढ़ता रहा, देर तक कुरान सुनता रहा, रात में उठकर कुरान पढ़ता रहा, सिफारिश करेगा।
तो कुरान सिफारिश करेगा, इसलिए नबी करीम फरमाते हैं पढ़ो जी कुरान। जब इतनी बड़ी इसकी नेकी है और इसका सवाब है तो इंसान को कुरान पढ़ना चाहिए, सीखना चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन लोगों की तवज्जो नहीं है। हजरत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कुरान सिफारिश करेगा, कुरान की सिफारिश अल्लाह कबूल करेगा, कुरान अल्लाह से आके झगड़ेगा। झगड़े का मतलब यह है कि नहीं अल्लाह, बहुत इसरार करेगा, बहुत जिद करेगा, नहीं अल्लाह इसे माफ़ कर अल्लाह, ये मुझे पढ़ता था, अमल करता था इस पर। अल्लाह अकबर। उसी में नबी करीम फरमाते हैं जो आदमी कुरान के मुताबिक ज़िंदगी गुजारेगा, यानी कुरान को अपना रहनुमा और लीडर मानेगा, कुरान उसको जन्नत को पहुँचाएगा। और जो आदमी के कुरान को उठा के पीठ के पीछे डाल दिया, अरे जाओ जी बड़ा कुरान, कुरान में खाए, कुरान में बड़ा बोलते ना, कहा कि ये जहन्नम की तरफ ले जाएगा। जो आदमी कुरान पर अमल करेगा, कुरान को अपने सामने रखेगा, वो जाएगा जन्नत को, और जो कुरान को अपने पीठ के पीछे फेंक देगा वो जाएगा जहन्नम को। इब्ने हिब्बान के अंदर ये हदीस है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुख्तलिफ तरीक़े से कुरान पढ़ने की ख्वाहिश दिलाते थे। एक मरतबे सहाबे इकराम बैठे हुए थे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सुनो भाई, ये जो मदीने के पास वादी है, कौन तुम में से चाहता है कि सवेरे जाए उसको 2-3 ऊँट मिले फ्री, चोरी नहीं, डकैती नहीं, क्या भी नहीं, फ्री में एक आदमी बांटते हैं समझो। कौन जी, किसको जी चाहिए 2-3 ऊँट बोलो। सहाबा ने कहा अल्लाह के रसूल, हमें से हर एक को चाहिए ना, मुफ्त में मिलता है और ऊँट मिलता है। अरबों के यहाँ तो ऊँट की बड़ी कदर, जैसा हम कहते हैं ना यहाँ कार जिनके पास होती है, वैसा ऊँट बहुत कीमती चीज़ उनके पास थी। सहाबा ने कहा अल्लाह के रसूल, हमें से हर एक चाहता है। कहा सुनो, अगर कोई आदमी 2 आयत सीखा 2 ऊँट का सवाब, 3 सीखा 3, 4 सीखा 4, जितनी आयतें सीखेगा पढ़ेगा याद करेगा अल्लाह के यहाँ उतने ही उसको सवाब मिलेंगे। तो एक आयत एक ऊँटनी के बराबर हुई, तो एक आयत का सवाब अल्लाह के पास कितना होगा। तो तरगीब दिलाते थे, ख्वाहिश दिलाते थे अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फरमाते थे देखो जिसको कुरान याद है ना, उसको बार बार रिपीट करता रहे, बार बार रिपीट करता रहे। होता ऐसा है कि आदमी को जो कुरान अच्छी तरह याद हुआ, छोड़ देने से वो आयत निकल के चले जाती है। उसकी मिसाल भी दी अल्लाह के प्यारे रसूल ने, जैसे ऊँट है या बकरी है, अगर मामूली रस्सी भी बांध कर उसको रखे गए, जाता नहीं कहीं, समझता भी बांध के रखे मुझे, रस्सी कट गई भाग जाएगा इधर उधर। वैसे ही कुरान मजीद की आयतें हैं, दिल के साथ दिमाग के साथ बांध के रखोगे उसको बार बार पढ़ के, तो तुम्हारे दिमाग में रहेगी, जब छोड़ दोगे तो ये आयतें तुम्हारे जहन से निकल जाएंगी। कितने लोगों को हमने देखा कि साहब वो कुरान मजीद याद किए भूल गए, पढ़ना छोड़ दिया। हाफिज साहबों का भी किस्सा ऐसा आमतौर पर होता है, सबका नहीं, बहुत से लोगों का। शाबान का महीना आता है तो बस कुरान शुरू कर देते हैं याद करना, और रमजान में सुनाना है तरावी ना, इसलिए फिर 10 महीने तक आराम करते रहते, पढ़ते नहीं, कहां से याद रहेगा कुरान। ऐसे कितने लोगों को हमने देखा, हमारा भी हमने तजुर्बा किया ना, कितने जुज याद थे, ना पढ़ने की वजह से बहुत सारे कुरान की आयतें भुला दी गई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बहुत बुरा है जी, कोई आदमी अगर ये कहता है भाई मुझे कुरान की 10 सूरतें याद थी, 5 भूल गया, 3 भूल गया, 2 भूल गया। भूल गया मत बोलो जी, भुला दिया गया ऐसा बोलो, अदब। भूल गया बोले तो वांटेडली, जानबूझकर मैं ऐसे किया, मैं नहीं पढ़ा भूल गया, यह मतलब हो जाएगा। भुला दिया गया, शैतान गफलत में डाला ऐसे हो गया, ये मतलब। तो कुरान का अदब और एहतराम हर तरह से प्यारे नबी ने फरमाया।
प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि हजरत अनस की रिवायत है, अल्लाह के कुछ खास बंदे, अल्लाह वाले बोलते हैं हम लोग, अल्लाह वाले कुछ लोग हैं। सहाबा ने पूछा अल्लाह वाले लोग कौन है अल्लाह के रसूल? कहा कि कुरान वाले लोग, अल्लाह वाले लोग जो कुरान को पढ़ते हैं, अल्लाह ही से बात करते रहते हैं, अल्लाह का कलाम। जैसा कि बुखारी की हदीस में आया, मुस्लिम की हदीस में आया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाह ताला ने फरमाया मैंने कुरान को यानी सूरह फातिहा को, नमाज को मेरे और बंदे के दरमियान आधा आधा तकसीम कर दिया। कसम तो सलात बैनी व बैन अब्देनी निस्फ़ैन, नमाज को मैंने आधा आधा तकसीम कर दिया। अब नमाज से क्या मुराद? सूरह फातिहा। सूरह फातिहा पढ़ते हैं, एक आयत बंदा पढ़ता है तो अल्लाह उसका जवाब देता है, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाह कहता है हमीदनी रब्बी, हमीदनी अब्दी, मेरा बंदा मेरी तारीफ किया। एक आयत को अल्लाह जवाब देता, एक आयत को अल्लाह जवाब देता। इसलिए सूरह फातिहा की फजीलत बताई गई ना दुनिया सूरह कुरान के अंदर, इससे बढ़कर फजीलत वाली, इससे बढ़कर फजीलत वाली, सवाब वाली कोई सूरह नहीं है सूरह फातिहा। तो देखिए कैसे कैसे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान से हमारा ताल्लुक पैदा करते हैं। फरमाते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर कुछ लोग मस्जिद में जमा होकर, किसी मजलिस में जमा होकर कुरान पढ़ते पढ़ाते हैं तो अल्लाह ताला के फरिश्ते उतरते, अल्लाह की रहमतें नाजिल होती हैं, फरिश्ते पूरी मजलिस को घेर लेते। अल्लाहु अकबर, जो आदमी के आके वहां बैठा उसकी भी अल्लाह मगफिरत फरमा देते हैं, उसकी मिसाल भी देते हैं कि कुछ लोग बैठ के तकरीर सुन रहे थे, तकरीर कर रहे थे, वो लोग तकरीर सुनने आए, एक आदमी गुजर रहा था, क्या भी सब लोग बैठे हैं, सोचा होगा कि साहब कुछ तकसीम करते होंगे, मिठाई वगैरह बांटते होंगे, वो भी आके बैठ गया। देखो तकरीर होती है, कुछ भी नहीं है। फरिश्ते पूछते हैं अल्लाह के रसूल अल्लाह से, अल्लाह तेरे बंदे जो कुरान सुनने के लिए आए, वाज सुनने के लिए आए, उनको तो तूने कहा माफ कर दो, उनके गुनाहों को माफ करो, ये बंदा तो आके नसीहत सुनने के लिए, तकरीर सुनने के लिए नहीं आया, वो तो ऐसे आके बैठ गया है, का उसको भी माफ कर दो। ये इतने प्यारे लोग हैं, इनके साथ जो भी रहेगा उनकी भी मगफिरत हो जाएगी। इसीलिए हमेशा नेक लोगों की सोहबत में रहना चाहिए, नेक लोगों पर रहमतें नाजिल होती हैं, नेक लोगों के साथ अल्लाह की मेहरबानी रहती है, नेक लोगों की दुआएं अल्लाह कबूल करता है। इसलिए हमेशा नेक लोगों की सोहबत इख्तियार करते थे, नेक लोगों से बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलती हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कितने बड़े पैगंबर, अल्लाह के बड़े पांच पैगंबरों में से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, उनको भी अल्लाह ताला ने भेजा जाओ खिजर अलैहिस्सलाम के पास, वो भी बहुत बड़े पैगंबर, अल्लाह ने बहुत खास इल्म उनको दिया था, उनकी तरबियत में भी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम रहे। यहाँ तक कि अल्लाह को, अल्लाह के रसूल को खुद अल्लाह कहता है नेक लोगों के साथ रहो। वसबिर नफ्स का मालदीन दुना रबोम बिलगदाती उलाशी, जो बंदे मेरे रात दिन मेरा जिक्र करते रहते हैं, मेरे लिए तड़पते रहते हैं, तुम उनके साथ रहो। प्यारे नबी को भी अल्लाह ताला ये हिदायत फरमाते हैं। लिहाजा कुछ लोग अगर मस्जिद में बैठ के, किसी मजलिस में बैठ के कुरान पढ़ते रहें, पढ़ाते रहें, कुरान की बातें करते रहें तो अल्लाह की रहमतें नाजिल होती हैं उस मजलिस में, फरिश्ते उस मजलिस को घेर लेते हैं और उस मजलिस में रहने वालों की मगफिरत फरमा देते हैं। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद कहते हैं कि देखो जी, कुरान का एक हर्फ अगर तुम पढ़ोगे 10 सवाब। मैं प्यारे नबी के मुतल्लिक कहते हैं अलिफ लाम मीम, ये तीनों एक हर्फ मत समझो, अलिफ एक हर्फ, लाम एक हर्फ, मीम एक हर्फ। अब एक एक हर्फ का इतना सवाब मिलता है, आप अंदाजा करें, अलिफ लाम मीम पढ़ा तो 30 सवाब मिल गए उसको, और अल्लाह के यहाँ कम से कम एक नेकी का सवाब 10 मिलता है, और ज्यादा 700 या उससे भी ज्यादा देता है। तो कुरान पढ़ने में कितना सवाब है?
अब कुरान पढ़ने वाले दो तरह के होते हैं, एक समझ कर पढ़ने वाले होते हैं, बगैर समझे पढ़ने वाले होते हैं। जो समझ कर पढ़ेंगे उनको कम से जो समझ कर पढ़ेंगे उनको 700 सवाब मिलेगा, और जो समझे बगैर पढ़ते हैं उनको कम से कम 10 सवाब मिलेगा। तो इतनी बड़ी नेकी है कुरान पढ़ने की, दूसरी किसी की चीज़ के पढ़ने की इतनी नेकी नहीं है, इतना सवाब नहीं है। लेकिन हम लोगों की गफलत देखिए, कुरान को हमने पढ़ना छोड़ दिया, कुरान हम पढ़ते रहते नहीं पढ़ते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो भी आदमी रात में आमनर रसूल से आखिरी तक पढ़ेगा, दो आयतें, सिर्फ दो आयतें, आमनर रसूल से लेकर आखिर तक ये दो आयतें पढ़ेंगे तो उसको कितना सवाब मिलेगा? रात भर तहज्जुद पढ़ने का सवाब मिलेगा, रात भर अल्लाह की हिफाजत में रहेगा, रात भर फरिश्ते उसके लिए दुआ करते रहेंगे। देखिए कुरान मजीद को पढ़ने का और उसको जो है याद करने का कितना सवाब प्यारे नबी फरमाते हैं। और ये सब बिल्कुल सही बात है, सच्ची बात है, ऐसे गलत कोई बात नहीं है। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुरान पर अमल करने वालों को अल्लाह इज्जत नसीब फरमाएगा और कुरान को छोड़ने वालों को अल्लाह जलील करेगा। ऐसे दुनिया में देखा साहबे किराम क्या करते थे, ऊंट चराते थे और सब सूखी मूखी रोटी खा लेते थे और सब कीड़े उड़े भी खाने पड़ते थे कभी कभी, लेकिन जब कुरान आया तो अल्लाह ने उनको कितनी इज्जत दे दी साहेब, अल्लाह अकबर, कितने बड़े लोग बन गए। रोम की सल्तनत भी उनके पास आ गई, ईरान की सल्तनत भी उनके पास आ गई, लेकिन वो अपनी हैसियत को नहीं भूले कि हम इंसान हैं और अल्लाह के गुलाम हैं, हमेशा उसी के मुताबिक वो जिंदगी गुजारते थे। ईरान के दरबार में भी जाते थे तो बड़े बादशाह, ईरान का इतना बड़ा बादशाह, लेकिन एक साहबी जाते बात करने के लिए। रोम का कितना बड़ा बादशाह, दुनिया का सबसे बड़ा पावरफुल बादशाह, लेकिन एक साहबी जाके बात करते। कितनी इज्जत दी अल्लाह ने कुरान के जरिए उनको। उनका मामूल क्या था, उठते बैठते कुरान पढ़ना, तिलावत करना, कुरान से अपना ताल्लुक कायम रखना। खड़े हो जाते थे, सूरह सजदा के अंदर क्या फरमाते अल्लाह, ततजाफा जुनूबुहुम अनिल मवाजी यदऊना रब्बहुम खौफन व तमा। रात में सोते नहीं है, रात में खड़े होकर कुरान पढ़ते रहते हैं। कुरान पढ़ने के लिए प्यारे नबी फरमाते हैं, अल्लाह ने मुझ पर एक ऐसी किताब नाजिल की है, उसको आदमी खड़े होकर पढ़ सकता है, बैठ कर पढ़ सकता है, लेट कर पढ़ सकता है, सोते हुए भी, जो भी आपको याद है पढ़ते रहिए। हाँ, लेकिन दो हालतों में कुरान नहीं पढ़ सकते, एक तो रुकू में, एक सजदे में। रुकू में भी कुरान नहीं पढ़ सकते, सजदे में भी कुरान नहीं पढ़ सकते। अलबत्त कुछ लोगों ने यह कहा है कि साहब कुरान की जो दुआ है, जैसे रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार, रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्न मिनल ख़ासिरीन, रब्बना अग़फिर लना ज़ुनूबना व इस्राफना फी अमरिना व थब्बित अक़दामना व अंसुरना अलल क़ौमिल काफिरीन। दुआएं बहुत हैं, कुछ लोगों ने कहा दुआ की हैसियत से पढ़ सकते, कुरान की हैसियत से नहीं पढ़ सकते। लेकिन हम तो कहते हैं साहब दुआ की हैसियत से भी कुरान नहीं पढ़ना चाहिए, सजदे में यही बेहतर मालूम होता है। तो ऐसी किताब अल्लाह ने नाजिल की, आप लेट कर भी पढ़िए, बैठ कर भी पढ़िए और खड़े होकर भी पढ़िए। कुरान पढ़ने के दो तरीके होते हैं, एक तो आदमी हाथ में लेकर कुरान पढ़ता है, जिसको याद नहीं है वैसे आदमी के लिए तो ये है कि आदमी उसके लिए वजू करे और आदमी जो उसके लिए मिसवाक भी इस्तेमाल करे, हो सके तो क़िबले की तरफ बैठ कर पढ़े, हो सके तो अदब एहतराम के साथ बैठे, हो सके तो उसको सारे कामों से फारिग होकर खलूस के साथ और सब तन्हाई के साथ बैठे, बीच में जाना आना ये सब ना हो। ऐसे आदमी के लिए रहमतें नाजिल होती हैं। अलबत्ते जिसको याद है हाथ रख के पढ़ने की जरूरत है, लेट कर भी पढ़ सकते,
सोते सोते भी आप कुरान मजीद पढ़ सकते हैं। अल्लाह ने इस किताब को इतना शरफ बख्शा है और हमारे लिए इतनी इजाजत दी है, लिहाजा आदमी जब पढ़ता है आमन रसूल तो रात भर उसकी हिफाजत होती है, और आदमी जब कुरान पर अमल करता है तो अल्लाह ताला उसको इज्जत नसीब फरमाते हैं। यकीनन दुनिया ने इसी को देखा, कुरान जब तक मुसलमानों की जिंदगी में रहेगा कभी मुसलमानों से जीत नहीं सकते, ये दुश्मन भी कहा करते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, देखो जी घरों को कब्रिस्तान मत बनाओ, घरों में कुरान पढ़ो। अब कितने घरों में कुरान पढ़ते होंगे मेरे भाई, आप बताइए। हर घर कब्रिस्तान है, हर घर में मुसीबत है, हर घर में परेशानी है, हर घर में कमाई की बरकत नहीं है। कहीं क्यों कुरान नहीं पढ़ते जी? कुरान नहीं पढ़ने वाला घर कब्रिस्तान। बल्कि नबी ने तो ये फरमाया, जिस पेट में कुरान है और जिस पेट में कुरान नहीं है, यूं समझिए कि जिस दिल में कुरान है और जिस दिल में कुरान नहीं है, उसकी मिसाल दी कि जिस दिल में कुरान नहीं है, जिस पेट में कुरान नहीं है, वो उजड़े हुए घर की तरह है। उजड़ा हुआ घर गिर गया, आंधी आके फुला होके गिर गया, उजड़ गया, का ऐसा है। तो देखिए कुरान की फजीलत प्यारे नबी कैसे कैसे फरमाते हैं। हजरत उकबा बिन आमिर कहते हैं, एक मर्तबे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मैं जा रहा था, मुल्क शाम और मदीने के दरमियान की एक बस्ती आई, वहां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, मैं भी था। तेज आंधी चली, हवा बहुत तेज चली, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जल्दी जल्दी कुल आऊद बि रब्बिल फलक मिन शर्री मा खलक ये सूरा पढ़ने लगे, और कुल आऊद बि रब्बिन नास मलिक इन्नास ये सूरा पढ़ने लगे, और कहा उकबा से, तुम भी पढ़ो जी, कोई भी मुसीबत आए, कोई भी परेशानी आए, ये अल्लाह की हिफाजत के वास्ते बहुत बड़ी प्यारी सूरा है। इस तरह कितनी सूरतों की फजीलतें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई हैं। लिहाजा हमको कुरान से एक ताल्लुक होना चाहिए, कुरान को अपनी जिंदगी का मामूल बनाना चाहिए, अमल के लिहाज से भी, तिलावत के लिहाज से भी। तो आज घरों में बरकत चाहिए, कुरान पढ़िए। घरों को आबाद रखना चाहते हैं, कुरान पढ़िए। कुरान से शैतान को, घरों से शैतान को भगाना चाहते हैं, कुरान पढ़िए। कुरान की फजीलत इतनी है, कल मैंने बताया था ना कि शैतान को कुरान पढ़ते हैं बहुत तकलीफ होती है, बहुत परेशानी होती है। अगर उसका जोर चले तो लाके हमारे मुंह में हाथ रख दे, मत पढ़ो मत पढ़ो, लेकिन अल्लाह ने उतना जोर नहीं दिया। इसीलिए कुरान वसवसा ना डाले, अल्लाह ने कहा कि कुरान पढ़ने से पहले आऊद बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम, आऊद बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, आऊद बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम मिन हमजी व नफखी व नफसी, तीनों में से जो भी याद हो जाए इसको पढ़ लेना चाहिए। सहाबे किराम में कुछ लोग ऐसे थे, कुरान शुरू करने से पहले भी आऊद बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ते, कुरान खत्म होने के बाद भी आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ते। पूछा भाई ये आखिर में क्यों पढ़ते? कहा भाई जो कुछ हम पढ़े हैं शैतान उसको ना भुला दे, शैतान हमारे जहन से ना निकाल दे। हम तो कहते हैं कि साहब शैतान की शरारत से अल्लाह हमारे पढ़े हुए कुरान को हमसे छीन ना ले, उठा ना ले शैतान, तू हिफाजत फरमा अल्लाह, इसलिए हम आखिर में भी आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ते हैं। तो इस तरह साहब इकराम में से कुछ लोग शुरू में भी और आखिर में भी आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ते थे। कुरान एक ऐसी किताब है कि शैतान के लिए, इबलीस के लिए बहुत ही ज्यादा अजाब का बाइस है, तकलीफ का बाइस है। तो लिहाजा कुरान हमारी जिंदगी का मामूल होना चाहिए, कुरान पर अमल करना चाहिए, कुरान को समझने की कोशिश करनी चाहिए, कुरान की मजलिस होनी चाहिए। जिन लोगों को पढ़ना नहीं आता है, सीखने के लिए बहुत, सिखाने के लिए बहुत सारे लोग हैं मेरे भाई, और कुरान मजीद एक ऐसी किताब है, आम तौर पर बहुत सारे लोग फ्री सिखाते हैं, बहुत सारी चीजों की ट्यूशन होती है, लेकिन कुरान मजीद के लिए हमने देखा बहुत सारे लोग मुफ्त में सिखाते हैं, पढ़ने वाले नहीं, टाइम देने वाले नहीं, एक दिन आएंगे चार दिन नहीं आएंगे, चार दिन आएंगे दस दिन नहीं आएंगे, ये और भी ज्यादा अलमिया है। जो लोग कुरान सीखना चाहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह उनके लिए हर तरह इंतजाम है, हर जगह इंतजाम है, कुरान का ये महीना है, जो लोग कुरान सीखना चाहें उनके लिए इंतजाम किया जा सकता है, कैसे पढ़ा जाए,
इंतजाम हो सकता। शर्त यह है कि पाबंदी हो, सीखने की ख्वाहिश हो। एक दो दिन में आदमी नहीं सीख जाएगा पढ़ना, कुछ मेहनत करनी पड़ेगी। लेकिन एक मरतब मेहनत कर दिया आदमी महीना भर के लिए, तो जिंदगी भर ये कुरान उसको काम देगा, पढ़ना सीख जाएगा, सवाब ही सवाब हासिल करता रहेगा। तो लिहाजा इंसान को चाहिए कि कुरान से अपना ताल्लुक पैदा करे, कुरान के करीब आए, कुरान को समझने की कोशिश करे, और जब समझ गया तो कुरान की बातों पर अमल करे। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि अल्लाह ताला कुरान मजीद को समझने की, पढ़ने की, समझने की, उस पर अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। अल्लाह ताला हमारे ताल्लुक को कुरान के साथ मजबूत कर दे। हदीस के अंदर जो फजीलतें बयान की गई हैं कुरान मजीद के पढ़ने की और सूरतों के पढ़ने की, वो सब फजीलतें अल्लाह ताला हमको नसीब फरमाए। अल्लाह ताला हमारे नमाज रोजों को कबूल फरमाए। अल्लाह ताला हमको इस महीने में ज्यादा से ज्यादा इबादत करने की तौफीक नसीब फरमाए। मरहूमों की मगफिरत फरमाए। बीमारों को शिफा तंदुरुस्ती नसीब फरमाए। जरूरतमंदों की जरूरतों को पूरी करें। जो बे औलाद है अल्लाह ताला उनको औलाद नसीब फरमाए। जो लोग बगैर शादी के परेशान है अल्लाह ताला उनकी शादी का इंतजाम कर दे। अल्लाह ताला हर जरूरत की मुसलमान को पूरी कर दे, और अल्लाह ताला जब तक का मुसलमान बना के रखे, और जब हमारा आखिरी वक्त आए तो ईमान पर खातिमा फरमा दे। واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك।